हाय फ्रेंड्स, ये i10 गाड़ी है। इसका व्हील बेरिंग में से साउंड आ रहा फ्रेंड्स, देखो आवाज़ बहुत डेंजर आ रहा है इसमें शील्ड वगैरह ऐसा कुछ लग रहा नहीं, लेकिन बेरिंग का है। बेरिंग के अंदर से आवाज़ आ रहा, देख सकते हैं आप। ये और एक है, इसमें थोड़ा आ रहा साउंड। और बेरिंगों में प्ले भी है। प्ले आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स। हब में प्ले है, बेरिंग में प्ले भी है इसके अंदर। ये तो देखो आप।